ठीक है ओके। बाबा खाना वाना खा लिए? हाँ नाश्ता हो गया। गाँव में हम तो बाहर से आ जाए बाहर पापा खड़े हुए हैं होता है कि जब हम थे तो मम्मी खिला देते अपने से भी ले खाते थे। हम लोग बहुत माना किए खाली पेट पे में पूरे दिन की से बर्बाद किया। मना करते घर में नहीं मानता।
कैसे काय तिथे असं नाही असं नाही
बस बस बाबा। तो बाबा पहले तो आपसे गले लगेंगे। आइए, धन्यवाद कि आपसे मसाज किए। ठीक है। तो फ्रेंड, अभी आप लोग बहुत जन बोलेंगे कि मैंने इतने बुजुर्ग से हेड मसाज लिया और कमेंट करेंगे कि आपको शर्म आनी चाहिए कि आपने बुजुर्ग से हेड मसाज लिया। बट मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जब भी मैं घर में जाता हूँ, मेरे सर दर्द देती है तो मेरी माँ ही मेरा हेड दबाती है और उसी से ही मुझे रिलैक्स मिलता है। तो ज़रूरी नहीं कि एक बुजुर्ग का मसाज आप मुझ बुजुर्ग से मसाज नहीं ले सकते। और इनका मसाज में रियली में बहुत प्यार है और बहुत रिलैक्सिंग है। क्या धन्यवाद बाबा। और मेरे फ्रेंड को हाई कर दीजिए, बहुत जन आपको पसंद करते हैं।